नंबर 1, जिन महिलाओं के दोस्तों में पुरुषों की संख्या ज्यादा होती है वो ज्यादा कूल और अच्छे मूड में रहती है। नंबर 2, आपके दिमाग की मेमोरी कभी खत्म नहीं होती है, इसकी कोई लिमिट नहीं है। नंबर 3, आपको ना बोलना आना चाहिए। यदि आप हर समय किसी के काम के लिए हाँ कहेंगे तो वह इंसान आपकी उतनी इज्जत नहीं करेगा। लोग उनकी अधिक इज्जत करते हैं जिनकी कुछ सीमाएं होती हैं। नंबर 4, मानव मस्तिष्क कहाँ पर है ये तो सबको पता है, लेकिन मन कहाँ होता है इसका पता आज तक नहीं चल पाया है। नंबर 5, अवसाद से पीड़ित व्यक्ति सामान्य व्यक्ति की तुलना में 3 से 4 गुना अधिक सपने